गाइस, तो आज हम उड़ाने वाले ये आरसी ईगल, ठीक है। ये पूरा बाज जैसा ही लगता है, मतलब समड़ी के जैसा लगता है, ठीक है। और ये पूरा उड़ता है तो हमें ऐसा लगता है कि ये पूरा एक ओरिजिनल बर्ड उड़ता है ना, वैसा ही लगेगा। लेकिन इसमें वो पूरी प्लेन के जैसे नहीं है, जैसे वो इसके पंख है जो वो मूविंग नहीं होते, ये इसके प्रोपेलर से ये चलता है, ठीक है। और ये पूरा 3 चैनल आरसी प्लेन है, ठीक है। तो और ये पूरा 3S पे उड़ता है। तो गाइस अभी देख सकते हो, ये इसका एलिरॉन है, ये इसका एलिवेटर और ये इसका रडार, ठीक है। तभी हम इसको उड़ाते हैं। और यहाँ ये बीटेल प्लेन है, ठीक है। उड़ाते हैं, चलो। तो आप देख सकते हो यार, इसको उड़ाने में इतनी मज़ा आ रही थी ना, अभी मज़ा आ रही थी, मतलब इसको उड़ाते ही रहे। लेकिन क्या करें, शरीर भी थोड़ा दुखता है ना, मतलब गर्दन बहुत दुख गई। कैमरामैन मेरा भाई, उसके हाथ भी दुखने आए, इसके लिए हमने इसको नीचे उतार दिया। इसकी बैटरी अभी तक है, ठीक है। और ये ऊपर जाने के बाद हमने इसका प्रोपेलर बंद कर दिया था, इसकी वजह से ये अपने आप घूम रहा था नीचे, और उसके साथ दूसरे पक्षी भी घूम रहे थे, ठीक है। तो इस वीडियो को
देखने के लिए थैंक यू। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलें, और नीचे जो रेड बटन है सब्सक्राइब का उसको बटन दबा दीजिए, और उसके बाजू में बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए, जिससे मेरी सबसे लेटेस्ट वीडियो को आपके पास सबसे जल्दी से आने के कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग।